कलेक्शन है सर के पास। अब ये देखें, जब आपने एयर गन को चलाना है तो ये स्टॉक आपके पास होना चाहिए ओ रिंग्स का। ये सारे मैंने अमेरिका से मंगवाए हैं जी। ये तमाम साइज जो है मेरे पास तकरीबन मौजूद है। सर आप जाए ना, अब ये देखें, ये तमाम का तमाम, अगर मैं इनको नीचे गिराऊं तो आप ये देखें कि ये सारे, उसके बाद अगर मैं ये भी खोलूं तो ये सारे ओरिंग्स जो हैं ये आपके हर साइज का ओरिंग मौजूद है हमारे पास। नेम द साइज। अब ये मैंने इस तरह किया हुआ है जिस तरह ये 2 mm के हैं सर, इसमें तमाम 2 mm के हैं विद डिफरेंट साइज। ये 5.5 mm है जी, ये 7 mm by 2 है, ये 8.5 by 2 है, 9.5 by 2 है। ये तमाम 2 mm के आपके ओरिंग इसके अंदर मौजूद है, लेकिन विद डिफरेंट साइज। इसी तरह अगर आप ये लें 1.78 mm के हैं, इसमें जो सबसे छोटा है वो 2.57 by 1.78 है, इसके बाद 2.9 by 1.78 है। ये सारे 1.78 के अंदर ये सारे आपके मौजूद हैं। 15178 है। इसी तरह ये 3 mm के हैं, बॉटल्स में मोस्टली लगते हैं जी। और ये 1.6 mm के हैं, ये 1.6 mm ये आपका। और इसके अंदर जो ये मैंने क्या किया है कि जितनी भी एयर गन्स हैं उनकी वेबसाइट पे जाके जी सर, उनकी मैंने ओरिंग्स चार्ट निकाल के साइज अपने पास एक पेपर पे लिख के फिर वो मैंने सारे ऑर्डर कर दिया। तो ऑलमोस्ट तमाम एयर गन्स, जितनी भी एयर गन्स हैं उनके ओरिंग मैंने मंगवा के रख लिए कि किसी भाई को भी जरूरत पड़े तो मैं दे सकता हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट, मेरी तरफ से तोहफा होगा। जबरदस्त। तो मैंने तो इतने यूज किए वो नहीं है, लेकिन ये कि ये तमाम आपके उसमें चल जाएंगे। बिल्कुल सर। तो 36 ग्रेन के स्लग भी अवेलेबल हैं, मतलब है कि जो लोग जिनके पास अच्छी हाई पावरफुल एयर गन है वो उनको ट्राई कर सकते हैं। लेकिन अगर 36 में नहीं है तो हमारे पास 28 ग्रेन, 30 ग्रेन और 32 ग्रेन भी अवेलेबल है। लेकिन मोस्टली जो लोग यूज कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, जो मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है वो है कि 19, 21 और 23 ग्रेन का ट्रेंड ज्यादा है यहाँ पे। और 19, 21, 23 ग्रेन के मेरे पास बहुत अच्छी क्वालिटी के स्लग है। आज भी नई ड्राई को हमने ट्राई किया है, उसने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया। तो रिक्वेस्ट यही है कि जब भी आपने स्लग को ट्राई करना है, कोई 20, 30, 40 स्लग से आपको एक्यूरेसी नहीं मिलेगी। आपने जब भी एक्यूरेसी लेनी है आपके पास थोड़ी सी क्वांटिटी में स्लग हो और दिल खुला करके चलाएं, क्योंकि एक दफा जब आपको एक्यूरेसी मिल जाएगी तो बार बार आपके स्लग जाया नहीं होंगे। तो आप उसको 0 से स्टार्ट करें, बैरल को अच्छी तरह क्लीन करें, रेगुलेटर को एक जगह पे सेट करें और हैमर को लूज करके फिर आप 3, 4, 5 स्लग का एक ग्रुप लें। अच्छा नहीं है, फिर हैमर को थोड़ा सा और टर्न करें, फिर 4, 5 का फायर करके चेक करें। लेकिन जब भी हैमर टर्न करेंगे तो आपने 2 ड्राई फायर जरूर करने हैं ताकि हैमर और स्प्रिंग अपनी जगह पे आ जाए। अदरवाइज आपके जो शुरू के 2 स्लग होंगे वो आप समझेंगे आपके वेस्ट हो गए हैं, तो इसमें आपके स्लग भी बच जाएंगे। और जहां पर आपको समझ आए कि यार आप ग्रुप क्लोज हो गया है, बस वहां छोड़ दें, लेडिंग होने दें, फायर करें वहां पे, और आहिस्ता आहिस्ता आपको खुद फील होगा कि वो जो बड़ा ग्रुप है आहिस्ता आहिस्ता अपनी जगह पे स्क्वीज हो जाएगा। तो ये जितने भी स्लग हैं ये मैं आपको अभी भी कंफर्म करूंगा। इसका प्रेसपी जो है, हाइड्रो प्रेसपी बाहर की है, डाइस भी बाहर की हैं और लेड भी बाहर का है। तो ये दीज आर एज गुड एज जो आप H&N यूज कर रहे हो, जेवलिन की यूज कर रहे हो या GSB के यूज कर रहे हो। तो मैं तो इनको उससे भी हाई प्रोसाइज करता हूँ क्योंकि मैंने प्रैक्टिकली इनको यूज किया है और आज आप लोगों ने भी देखा बिल्कुल प्रैक्टिकल कि हमने इसको मैं तो पहले भी यूज कर चुका हूँ, लेकिन हैवी ग्रेन मैंने आज फर्स्ट टाइम यूज किया है। तो कमाल है बिल्कुल, बहुत मजा आया माशाल्लाह। तो इंशाल्लाह फिर कभी टाइम होगा इंशाल्लाह। तो जो मैं नेक्स्ट संडे वीडियो बनाऊंगा वो भी आपसे शेयर करूंगा। आप उसको भी पैकअप करके आप एक अच्छी वीडियो बना के आप उसको लगा सकते हैं। ठीक है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट संडे तक के लिए इजाजत चाहेंगे, फिर अब आपकी वीडियो का वेट रहेगा जी, जो भी आप बने। ठीक हो गया। तो